खाना खाने के बाद डकार आना नॉर्मल है, लेकिन खट्टी डकार आना हमारे खराब खान पान के कारण और अधिक खाने के कारण हो सकती है। खट्टी डकार आने के कई कारण हैं, जैसे ओवर ईटिंग, पेट में इन्फेक्शन, बदहजमी, समय पर नहीं खाना, सिगरेट, शराब, टेंशन अधिक लेना या मसालेदार खाना। जब हमारा खाना सही से पच नहीं पाता तब हमें खट्टी डकार आती है। इससे दूर करने के लिए घरेलू उपाय भी है। हींग को पाचन के लिए अच्छा माना जाता है। गैस या खट्टी डकार की समस्या में हींग का इस्तेमाल करना चाहिए। हींग को पानी में घोलकर पीने से पेट का भारीपन और खट्टी डकार को कम कर सकते हैं। या फिर मेथी को रात भर पानी में भिगोकर सुबह उसके पानी को पीने से भी खट्टी डकार की समस्या से छुटकारा मिलता है। या फिर आप जीरे के पानी को पी भी सकते हैं। जीरे को पहले भुना जाता है। ऐसी ही और जानकारी के लिए सब्सक्राइब